ओके गाइस, तो आपने अनबॉक्सिंग देखी, आपने सारे प्रोडक्ट को देखा, आपने सारे फीचर्स देखे। अब बात कर लेते हैं इसकी साउंड क्वालिटी की, कैसी इसकी साउंड क्वालिटी आ रही है। सो इसमें आपको यूनिडायरेक्शनल माइक्रोफोन जो है वो मिल जाता है। तो यूनिडायरेक्शनल का बेसिकली मतलब होता है जिस तरफ इसका माइक्रोफोन जो है वो फेसिंग है, सपोज इसकी जाली यहाँ पे लगी हुई है, दैट मीन्स ये इस तरफ की साउंड जो है वो ज़्यादा लेगा एंड पीछे वाली साउंड जो है वो बहुत ही ज़्यादा कम लेगा। सो अगर आप सपोज इसको इस तरफ कर देते हैं तो मोस्ट प्रोबेबली अभी मेरे को लगता है कि आपको जो इसकी साउंड है वो काफी कम आ रही होगी।